ಮಿಸ್ಟರ್ ಕನ್ನಯ್ಯಕುಮಾರ್, ಹಲೋ, ಜೈ ಶ್ರೀರಾಮ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಆಸ್ ಅ ರೆಪ್ರೆಸೆಂಟೇಟಿವ್ ಆಫ್ ಯೂತ್ ಆಫ್ ಮ್ಯಾಂಗಲೋರ್, ಐ ಹ್ಯಾವ್ ಅ ಸ್ಮಾಲ್ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್. ಬಿಕಾಸ್ ಇಂಡಿಪೆಂಡೆನ್ಸ್ ಡೇ ಈಸ್ ಅಪ್ರೋಚಿಂಗ್, ಐ ವಾಂಟ್ ಯು ಟು ಅಟ್ ಲೀಸ್ಟ್ ಸೇ ಒನ್ಸ್ ಜೈ ಹಿಂದ್. ಇಫ್ ಯು ಪ್ಲೀಸ್, ಇಫ್ ಯು ಪ್ಲೀಸ್ ಕ್ಯಾನ್ ಸೇ ಜೈ ಹಿಂದ್ ಒನ್ಸ್, ಇಟ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಅ ಪ್ರೈಡ್ ಟು ಮ್ಯಾಂಗಲೋರ್. ದೇಖಿ, ಏಕ ತೋ ಆಪ್ನೆ ಜಯ ಶ್ರೀರಾಮ್ ಕಹಾ ಹೈ, ಲೇಕಿನ್ ಹಮಾರೆ ಯಹಾಂ ಲೋಗ್ ಸೀತಾರಾಮ್ ಬೋಲ್ತೆ ಹೈ. ಸೀತಾರಾಮ್, ಎಕ್ಸ್ಕ್ಯೂಸ್ ಮೀ, ಆಪ್ ಲೋಗ್ ಸೀತಾರಾಮ್ ಭೀ ಬೋಲೋ, ಯೇ ಲೋಗ್ ಇನ್ ಖಿಲಾಫ್ ಜಿಂದಾಬಾದ್ ಬೋಲೇಗಾ. ಬಟ್ ಮೇರಾ ಏಕ್ ಹೀ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ಹೈ ಆಪ್ಕೆ ಪಾಸ್. ಡಿಯರ್ ಸರ್, a few minutes before you have main aapke dusre sawal ka jawab de deta hu. nahi, mujhe nahi chahiye aapka jawab. ye sitaram jeshram ka koi farak koi padta hai to mera jawab ki jawab nahi. and one small question sir, you were saying about emotional politics regarding people thinking emotionally you are strong, so emotionally masses control. yes sir, we are emotional people and we think the reality and the emotion for us, we have one mother, we have one father, and what we believe is one, and we need a single, as a representative of a student, being from student background, I say no leftist, no rightist, no ABAP, or no all so called parties or polities. Why don't you stand for one nation? Why don't you stand for one student power? Why do we need one side Zindabad, one side Inkilab, one side Zehin, and one side your favorite Mr. Madam? All those Rams, all whatever it is, why don't you represent one? Why don't you represent one India? Why don't you represent one unity? Why don't you give us a single policy rather than saying all these what you have said? With due respects for you, with due respects for your PhD, why don't you please respect and please propose one unity and one topic saying which is uniting the entire country, so that the topic says youth is in the crossroad. And my dear sir, yes, youth is in the crossroad, but we are having set our eyes on the goals and we are on our path. Why don't you please say one policy for entire country? And if I permit, and I say Bhola Bharat Mata Ki Jai Hind. आपका जो सवाल है कि आप एक का समर्थन क्यों नहीं करते हैं, देखिए बात यह है कि मेरी पैदाइश ही दो लोगों के मिलने से हुई है. मेरे माँ बाप की शादी नहीं होती तो हम पैदा नहीं होते. मेरे माँ और बाप दो लोगों की शादी हुई, और ऑब्वियसली शादी होने के बाद जो वो किए होंगे उसके चलते हम पैदा हुए हैं, तो उसमें दो लोग मिले हैं. रही बात कि वन नेशन का क्यों नहीं सपोर्ट करते हैं, तो नेशन तो वन ही है, भारत एक है, इसमें कोई डाउट नहीं है. लेकिन इस एक भारत को रिप्रेजेंट करने वाला जो एक संविधान है उसमें 300 से ज़्यादा आर्टिकल हैं, मोर देन 300 आर्टिकल्स हैं उस एक कॉन्स्टिट्यूशन में. और जो आप कह रहे हैं कि वन नेशन, उस वन नेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए जो एक पार्लियामेंट है उसमें भी दो सदन हैं, लोकसभा और राज्यसभा, और उसमें से जो चुन करके लोग जाते हैं उसमें भी कोई एक लोग नहीं जाते हैं, उसमें 545 मेंबर्स जा करके पहुंचते हैं. तो हमारा जो वननेस है वो वननेस एक्चुअली डाइवर्सिटी को रिप्रेजेंट करता है, उसमें डाइवर्सिटी है. और आपने जो सवाल पूछा, जय श्री राम आप बोलिए, ये आपकी आज़ादी है, आप जय श्री राम बोलिए, जय हनुमान बोलिए, आपको जो बोलना है बोलिए, क्योंकि इस बात को बोलने की इजाज़त हमको हमारा संविधान देता है. इसीलिए मैं आपसे ये आग्रह करूँगा कि आप कभी कभी उस संविधान की भी जय बोलिए जो आपको बोलने की आज़ादी देता है. और रही बात मेरी, तो मैं आपको बता दूं, मेरा तो जन्म ही मिथिला में हुआ है. मेरा जो घर है वो घर जिस डिस्ट्रिक्ट से मैं आता हूं उसका नाम बेगूसराय है, और वो मिथिला में आउट होता है. अगर आप मेरे यहां आएंगे तो आपको बड़ी आश्चर्य लगेगी, हमारे गांव में हर साल ये जो अगहन का महीना होता है हिंदी का, उसमें अयोध्या से बारात आती है,
और लड़के आते हैं बाराती बन करके और राम लक्ष्मण आते हैं बर बन करके, और हमारे गांव में राम जानकी मंदिर है जहां पे हर साल राम विवाह होता है। और मैं मज़ेदार बात आपको बताता हूं, मिथिला के जो लोग होते हैं वो राम जी को गाली देते हैं, पता है क्यों? क्योंकि मिथिला राम जी का ससुराल है और इस लिहाज से वो राम जी का को मजाक करते हैं। हमारी संस्कृति में जब शादी ब्याह होता है तो जो बारात आती है तो बारातियों को सारातियों के द्वारा गालियां सुनाई जाती है, उनको गालियां दिया जाता है। जब आप हमारे यहाँ आएंगे तो आपको बड़ा आश्चर्य लगेगा कि राम जो भगवान हैं उनको स्वागत में लोग गालियां दे रहे हैं। ये हमारा ट्रेडिशन है और हम जिस संस्कृति जिस कल्चर में पले बढ़े हैं वहाँ कभी भी किसी भी भगवान को अकेले नहीं याद किया जाता है। आपने कहा ना वननेस, उनको अकेले नहीं याद किया जाता है, हमेशा राम को सीता के साथ और राधा को कृष्ण के साथ याद किया जाता है। ये हमारी परंपरा रही है। ये बड़ी आश्चर्य की बात है कि आप यूथ हैं और जो है मैं तो पीएचडी कर लिया और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप भी पीएचडी कर पाएँ। अगर आप पीएचडी करें तो मेरा आपसे ये आग्रह होगा कि आप इस देश में जितने रामायण लिखे गए हैं कम से कम उन रामायणों पे ही आप पीएचडी कर लीजिए। और मैं आपको बताता हूँ कि हिंदुस्तान में कम से कम 300 से ज़्यादा रामायण लिखे गए हैं, मोर देन 300। और मैं एक बार हिमाचल गया था, हिमाचल में त्रिलोकनाथ की मंदिर है। मैं आपको कहता हूँ इस देश को घूमिए, यह देश इतना शानदार है कि आप इसकी कल्पना नहीं कर सकते हैं और आपको कई बार अपने आप को छोटा और तुच्छ महसूस होगा कि हम कितना तुच्छ हैं इस देश के सामने। जब आप त्रिलोकनाथ मंदिर जाएंगे तो त्रिलोकनाथ मंदिर में भगवान बुद्ध की मूर्ति है और भगवान बुद्ध की मूर्ति के ऊपर भगवान शिव का मूर्ति बनाया गया है, सर के ऊपर बनाया गया है। और उस मंदिर में पहले हिंदू साधु आते हैं जो प्रार्थना करते हैं, उसके बाद बुद्धिस्ट मोंक आते हैं जो वहां जाकर के परिक्रमा करते हैं। यह हिंदुस्तान की खासियत है, यह हिंदुस्तान की खासियत है कि वहां जो लाहौल, मैं उस जिले की बात कर रहा हूं और मैं फैक्चुअली अगर गलत होऊंगा तो आप मुझे करेक्ट कीजिएगा, लाहौल जिले में जहां यह मंदिर है वहां की जो भाषा है लाहौली, वहां का जो रामायण है जो लाहौली भाषा में लिखी गई है, उस रामायण में सीता का अपहरण रावण नहीं करते हैं बल्कि रावण सीता के पिताजी हैं। उस रामायण के हिसाब से सीता एक्चुअली रावण की बेटी है लाहौली रामायण के हिसाब से, और राम ने प्रेम विवाह करके सीता से शादी कर ली, इसलिए रावण और राम का युद्ध होता है। ये हिंदुस्तान की खासियत है। देखिए आई डोंट नो कि आपको किसने और क्यों दिमाग में इन चीज़ों को डाला है, लेकिन मैं आपको कहता हूँ कि इस देश में जो लोग पैदा हुए हैं उनके लिए इससे ज़्यादा गौरव की बात नहीं हो सकती है। अगर आप हिमाचल जाएंगे तो आपको महसूस होगा कि आप स्विट्जरलैंड में हैं, और अगर आप मैंगलोर और गोवा के बीच पे सोएंगे तो आपको लगेगा जैसे मियामी के बीच पे लेटे हुए हैं। अगर आप इस देश के मैदानों में घूमेंगे तो आपको लगेगा कि ये अमेरिका के उस ग्रीन मैदान से भी ज़्यादा बड़ा मैदान है। अगर आप दक्षिण के पठारों में घूमेंगे तो इसकी अपनी एक खास बात है। अगर आप छोटा नागपुर के पठारों में घूमेंगे तो वह खनिज संसाधनों से भरा हुआ है। मैं आपसे यही कहना चाहता हूँ, आपका देश आपका है जैसे आपकी माँ आपकी है, और आप अपनी माँ से यदि प्यार करते हैं तो ये आपका निजी मामला है। लेकिन जब आप रोड पर चल रहे हों, कोई आए कोई भी रंग का झंडा लेकर के और कोई भी नारा लगा करके, चाहे वो इनकलाब जिंदाबाद बोले या जय श्री राम बोले, वो नारा लगा करके वो झंडा दिखा करके आपसे कहे कि तुम अपनी माँ से प्यार करते हो जरा करके दिखाओ, तो आपका क्या जवाब होगा? यह देश हमारा है, इस देश से हम प्यार करते हैं, और हमारे लिए, इस बात को याद कीजिएगा, हमारे लिए प्यार नुमाइश की चीज नहीं है, हम प्रेम करते हैं और अपने दिलों में लेकर के घूमते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।